Okay, so examples. कौन सा किया था लास्ट हमने? सब्स्टिट्यूशन में थे ना? ओके, सॉल्व dy by dx is equals to x plus y plus 1 divided by x plus y minus 1. ओके, तो what we can do, x plus y plus 1, x plus y minus 1, इसको हम separate नहीं कर सकते variables को, so we can substitute that x plus y is equals to t. We can assume that, suppose from this we can write that 1 plus dy by dx is equals to dt by dx, and from this dy by dx is equals to dt by dx minus 1. Applying this, what we have, dt by dx minus 1 is equals to t plus 1 upon t minus 1. From this dt by dx is equals to t plus 1 upon t minus 1. Ye jo 1 hai wo right hand side mein aa jayega, so plus 1 which is equals to t plus 1 plus t minus 1 divided by t minus 1, which is equals to a minus 1 plus 1 cancel out, so we have 2t divided by t minus 1. Okay, so dt by dx is equals to 2t divided by t minus 1. From this we can write that t minus 1 upon 2t is equals to dt, which is equals to dx, ya fir 2 yahi pe rehne dete hain, easy rahega. So what we have, t minus 1 upon t dt is equals to 2 dx. Integrating both the side, what we have, it's t minus 1 by t dt is equals to integration dx, which implies that ye kya ho jayega, integration of t minus 1 upon t, which is 1 minus 1 upon t, t ko split kar denge dono mein, dt is equals to 2 times, okay, integration of 1 dx is x plus c. तो ये हो गया हमारा एक साइड, तो इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन ऑफ 1 माइनस 1 अपॉन t, इंटीग्रेशन ऑफ 1 इज t माइनस इंटीग्रेशन ऑफ 1 अपॉन t इज log mod t इज इक्वल्स टू 2x plus c. नाउ पुटिंग द वैल्यू ऑफ t, व्हिच इज x plus y माइनस log mod x plus y इज इक्वल्स टू 2x plus c इज आवर आंसर, और वी कैन राइट दैट 2x यहां पे चला जाएगा, तो y माइनस एक्स माइनस लॉग एक्स प्लस वाई इज इक्वल्स टू सी. दिस इज अवर आंसर. ओके, नेक्स्ट वन इज solve x plus y whole square dy by dx is equals to a square. Okay, same thing हम apply करेंगे. Suppose x plus y is equals to t. From this we can write that dy by dx is equals to dt by dx minus 1. So applying that, x plus y is equals to t, what we have is t square into dt by dx minus 1 is equals to a square. So t square niche chala jayega, what we have is dt by dx minus 1 is equals to a square upon t square. So from this we can write that dt by dx is equals to a square upon t square plus 1, which gives us dt by dx is equals to a square plus t square upon t square.
सॉरी ऐसे ही रखना था। ओके सो नाउ वी कैन राइट दैट टी स्क्वायर अपॉन टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर डी टी इज इक्वल्स टू डी एक्स। इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड व्हाट वी हैव इज इंटीग्रेशन ऑफ टी स्क्वायर अपॉन टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर डी टी इज इक्वल्स टू इंटीग्रेशन डी एक्स। अब क्या करेंगे बोलो, बोलो क्या करेंगे। किए है ऐसे काफी सारे एग्जांपल हमने इंटीग्रेशन में, अभी तो इंटीग्रेशन आ जाना चाहिए। सिंपल इंटीग्रेशन है बोलो। कोई आइडिया नहीं क्या कर सकते हैं, इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, टी स्क्वायर अपॉन टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर। क्या कर रहे हो आप लोग? ये नीचे टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर है, ऊपर टी स्क्वायर है, तो ए स्क्वायर सब्ट्रैक्ट और ऐड कर देंगे। क्या हो सकता है इसका, सिंपल सा है, टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर डिवाइडेड बाय टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर डी टी इज इक्वल टू इंटीग्रेशन डी एक्स। ऐसे कितने सारे इंटीग्रेशन हमने किए हैं which implies that ये क्या हो जाएगा, integration 1 t square plus a square upon t square plus a square minus a square upon t square plus a square dt is equals to integration dx, which implies that integration 1 क्या हो जाएगा, t minus a square बाहर 1 upon a square plus t square, इसका integration क्या होगा, बोलो। अभी ये तो याद होना चाहिए ना, वन अपॉन टी स्क्वायर प्लस ए स्क्वायर क्या होगा इंटीग्रेशन। देवांश निशित महिमा मानसी वंशी बोलो क्या होगा इंटीग्रेशन, फॉर्मूलाज क्यों भूल गए या फिर याद ही नहीं किए किसी ने फॉर्मूलाज। माइनस वन बाय टी प्लस सी। माइनस वन बाय टी प्लस सी नहीं, 1 by a tan inverse t by a याद आया, हाँ which is equals to x,
plus c. तो ये एक a cancel हो जाएगा. So what we have is t minus t minus a into tan inverse 1 by a, sorry, t by a is equals to x plus c. Now we will put the value of t. T is equals to x plus y. Is equals to x plus c. This is our answer. या फिर x x cancel कर सकते हैं. We have y minus a tan inverse x plus y by a is equals to c. इंटीग्रेशन के फॉर्मूला. एक काम करते हैं, एक वीक जो लेक्चर्स नहीं होंगे इसके अंदर आपको पूरा का पूरा इंटीग्रेशन रेडी कर देना है. उसके बाद जैसे ही लेक्चर स्टार्ट होंगे उसके बाद इंटीग्रेशन का हमारा टेस्ट होगा. और एक बात मैं बताना भूल गई, लास्ट जो हमारा टेस्ट हुआ था डिफरेंशिएशन का, वो आप सभी की जो है ना फाइल वो मेरे में से डिलीट हो गई है. तो आप मुझे फिर से भेज देंगे, सबके चेक हो गए थे लेकिन मैं आपको भेजना भूल गई. फिर से भेज देना आप लोग मुझे वो टेस्ट फाइल अगर आपके पास अभी भी पड़ी है, तो मैं फिर से चेक करके आपको भेज दूंगी. ओके, नेक्स्ट एग्जांपल इज एक्स डी एक्स प्लस वाई डी वाई प्लस एक्स डी वाई माइनस वाई डी एक्स डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू जीरो, वेयर एक्स इज इक्वल टू वन एंड वाई इज इक्वल टू वन. थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन है और काफी इंटरेस्टिंग भी है. क्या करना है यहाँ पे, ये देखो, जब फर्स्ट लेक्चर हमने डिफरेंशियल इक्वेशन का स्टार्ट किया था तब मैंने कुछ लिखवाया था. क्या लिखवाया था, x डी वाई प्लस वाई डी एक्स इज इक्वल टू क्या होता था, डी ऑफ x इंटू वाई. ऐसे ही हमारे पास एक था x डी वाई माइनस वाई डी एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू डी ऑफ y बाय x. ओके, और क्या था, y डी एक्स माइनस एक्स डी वाई अपॉन वाई स्क्वायर इज इक्वल टू डी ऑफ x बाय y. इतना मैंने लिखवाया था आप लोगों को, राइट. अब हमारे पास क्या है, x x dx है, मतलब x के साथ dx ही है, y के साथ dy है, मतलब इन दोनों के अंदर तो हमें सेपरेशन ऑफ वेरिएबल अप्लाई करने की जरूरत ही नहीं है. ऑलरेडी ये जो है वो सेपरेटेड है अपने वेरिएबल्स के साथ. बट यहाँ पे क्या है, हमारे पास x dy माइनस y dx डिवाइडेड बाय x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर. अब x dy माइनस y dx देखो यहाँ पे कहाँ पे दिख रहा है, ये रहा सेकंड वन. क्या है, x dy माइनस y dx डिवाइडेड बाय x स्क्वायर है. यहाँ पे हमारे पास क्या है, x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर है, व्हिच इज इक्वल्स टू d ऑफ y बाय x. तो हम क्या कर सकते हैं, इसको x स्क्वायर से डिवाइड कर सकते हैं. इसको तो हम देखो डिनोमिनेटर है तो हम इसको स्प्लिट नहीं कर सकते ना, कि एक बार x स्क्वायर दे दे और एक बार y स्क्वायर दे दे, ये यहाँ पे नहीं हो सकता. डिनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर में होता है. तो हम क्या करेंगे, पूरी टर्म जो है थर्ड टर्म उसको x स्क्वायर से मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं. तो क्या मिलेगा, x dx प्लस y dy प्लस x dy माइनस y dx डिवाइडेड बाय x स्क्वायर अपॉन 1 प्लस y स्क्वायर अपॉन x स्क्वायर इज इक्वल्स टू 0. ओके, तो इसको हम लिख सकते हैं x dx प्लस y dy प्लस ये क्या हो गया, x dy माइनस y dx अपॉन x स्क्वायर. देखो हमें ये मिल गया सेकंड, तो इसको हम लिखेंगे v ऑफ y बाय x डिवाइडेड बाय 1 प्लस y बाय x होल स्क्वायर व्हिच इज इक्वल्स टू 0. नाउ लेट y बाय x इज इक्वल्स टू t. अगर y बाय x इक्वल्स टू t लिया तो dy बाय x इज इक्वल्स टू क्या मिलेगा, dt. तो ये हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे तो हमें क्या मिलेगा, दिस इंप्लाइज x dx प्लस y dy प्लस
dt upon 1 plus t square is equals to 0. Yes? अब देखो हमारे पास यहाँ पे थ्री वेरिएबल्स है x, y एंड t, और तीनों के साथ अपने अपने ही टर्म्स है, मतलब वेरिएबल ऑलरेडी सेपरेटेड है, तो विल डायरेक्टली इंटीग्रेट. तो क्या मिलेगा, इंटीग्रेशन ऑफ x dx प्लस इंटीग्रेशन ऑफ y dy प्लस इंटीग्रेशन ऑफ dt अपॉन 1 प्लस t स्क्वायर इज इक्वल टू इंटीग्रेशन ऑफ 0. ओके, तो बोलो इंटीग्रेशन ऑफ x क्या होता है. चलो इसका इंटीग्रेशन करके तो बोलो मुझे क्या आएगा इंटीग्रेशन, कौन बोलेगा आंसर. x square by 2 plus y square by 2 plus tan inverse t is equals to constant. Yes, is equals to c. Okay, so now putting the value of t, kya hoga x square by 2. It is x square by 2 plus y square by 2 plus tan inverse t is y by x is equals to c. So this is our answer. But still we are left with this x is equals to 1 and y equals to 1 यहाँ पे हमें दिया गया है. तो we'll put the value of x equals to 1 and y equals to 1. So by putting x equals to 1 and y equals to 1, what we have is 1 by 2 plus 1 by 2 plus tan inverse 1 is equals to c. From this, 1 by 2 plus 1 by 2 is 1 plus tan inverse 1 kya hota hai? It is pi by 4 is equals to c. So c equals to mein kya mila? 1 plus pi by 4. Okay. So yahi value hum iske andar rakhenge. So what will be our answer? Final answer is x square by 2 plus y square by 2 plus tan inverse y by x is equals to pi by 4 plus 1. So exam में ये भी ध्यान रखना है, अगर x और y की value दी हुई है तो हमें c के form में answer नहीं लिखना है, c की value find करके और फिर उसको हमें answer के अंदर value रखनी है and that will be our final answer. नेक्स्ट एग्जाम्पल, सॉल्व डी वाई बाई डी एक्स प्लस 1 इज इक्वल्स टू ई रेस टू एक्स माइनस वाई. क्या करेंगे, लेट अस टेक एक्स माइनस वाई इज इक्वल टू डी. तो क्या मिलेगा, वन माइनस डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू डी टी बाई डी एक्स. फ्रॉम दिस वी कैन राइट दैट डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू वन माइनस डी टी बाई डी एक्स. तो यही वैल्यू हम यहां पे रखेंगे, वॉट वी हैव इज वन माइनस डी टी बाई डी एक्स प्लस 1 इज इक्वल टू ई रेस टू टी. फ्रॉम दिस ये यहाँ पे चला जाएगा और ये यहाँ पे आ जाएगा, तो 2 माइनस ई रेस टू टी इज इक्वल टू डी टी बाई डी एक्स.
ओके अब टी और एक्स डिफरेंट होगा तो क्या होगा ई रेस टू एक्स इज इक्वल टू डी टी अपॉन टू माइनस ई रेस टू टी. क्या टू माइनस ई रेस टू टी है तो इसका तो कुछ करना पड़ेगा तो क्या हो जाएगा ई रेस टू टी जो है उसको हम नीचे ले लेते हैं उसको मल्टीप्लाई और डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा ई रेस टू माइनस टी डिवाइड बाय टू इंटू ई रेस टू माइनस टी माइनस वन डी टी. ओके ये जो है हमारा हो गया. नाउ वी विल सपोज दैट ई रेस टू माइनस टी इज इक्वल टू यू. ओके तो क्या हो जाएगा माइनस ई रेस टू माइनस टी डी टी इज इक्वल टू डी यू ऐसा हो जाएगा. और वी कैन राइट दैट ई रेस टू माइनस टी डी टी इज इक्वल टू माइनस डी यू क्योंकि हमारे पास ई रेस टू माइनस टी डी टी तो है ऑलरेडी. ओके तो पुटिंग दिस वैल्यूज व्हाट वी हैव इज डी एक्स इज इक्वल टू ई रेस टू माइनस टी डी टी इज माइनस डी यू डिवाइडेड बाई टू ई रेस टू माइनस टी इज यू सो टू यू माइनस वन. सो इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड व्हाट वी हैव इज इंटीग्रेशन डी एक्स इज इक्वल टू इंटीग्रेशन माइनस बाहर डी यू अपॉन टू यू माइनस वन. अब टू यू माइनस वन इसका इंटीग्रेशन क्या होगा ओके तो इसके लिए फिर से हम सपोज कर लेंगे 2u माइनस 1 इज इक्वल टू z. ओके तो du ओके तो 2du इज इक्वल टू dz होगा. फ्रॉम दिस वी कैन राइट दैट du इज इक्वल टू dz डिवाइड बाय 2 तो du इक्वल टू dz बाय 2 हो जाएगा. तो इसको हम वैल्यू रखेंगे इंटीग्रेशन ऑफ dx माइनस 1 बाय 2 इंटीग्रेशन dz अपॉन z. तो 1 अपॉन z का इंटीग्रेशन क्या होगा सबसे पहले x का इंटीग्रेशन और मतलब 1 का इंटीग्रेशन dx विथ रिस्पेक्ट टू x इज x इज इक्वल्स टू माइनस 1 बाय 2 इनटू 1 अपॉन z का इंटीग्रेशन होगा log mod z प्लस c. नाउ माइनस 1 बाय 2 z की वैल्यू z इज इक्वल्स टू क्या है हमारे पास 2u माइनस 1 सो ये रखेंगे log 2u माइनस 1 प्लस c. अभी देखो u भी हमारा जो हमें दिया हुआ था वो नहीं था u की वैल्यू भी रखनी है u इज e रेस टू माइनस t तो हम रखेंगे log 2 इंटू e रेस टू माइनस t माइनस 1 प्लस c. अभी देखो t जो है क्या t हमारा गिवन t था जी नहीं हमें हमारे पास t इज इक्वल टू क्या है x माइनस y तो वो भी हमें रखना है विच इज इक्वल टू माइनस 1 बाय 2 log 2 e रेस टू माइनस x माइनस y माइनस 1 प्लस c या फिर इसको हम लिख सकते हैं माइनस 1 बाय 2 log ये क्या हो जाएगा 2 e रेस टू y माइनस x माइनस 1 प्लस c. सो दिस इज आवर आंसर किसके इक्वल टू x इक्वल टू ये रह गया या फिर आप लिख सकते हैं द फाइनल आंसर इज x प्लस 1 बाय 2 log 2 e raise to y minus x minus 1 is equals to c. समझ में आया या फिर आपको LCM भी लेना है अगर 2 से तो वो भी कर सकते हैं 2x plus log 2 e raise to y minus x minus 1 is equals to 2c या फिर is equals to c. Next example. Next, देखते हैं homogeneous equations. Of first order
first degree. So first of all, homogeneous equation of first order and first degree क्या होता है? आपकी बुक में ऐसे नहीं है mention, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ कि what is homogeneous. Homogeneous का मतलब क्या होता है कि दोनों की जो degree है वो same है, okay? Of first order और first degree, okay? Homo का मतलब आपको पता है same होना, which is homo, okay? तो सेम के लिए हम होमोजीनियस यूज करेंगे. तो होमोजीनियस इक्वेशन है मतलब दोनों के पास जो कुछ भी है वो सेम टू सेम हो, दोनों इक्वल हो. क्या इक्वल हो? तो ऑर्डर एंड डिग्री बोथ आर सेम, देन इट इज कॉल्ड होमोजीनियस इक्वेशन व्हिच इज इक्वल्स टू. सपोज हमारे पास dy बाय dx है इज इक्वल्स टू, ये फर्स्ट ऑर्डर का ही है तो हम फर्स्ट ऑर्डर के लिए ही देखते हैं, तो डिग्री भी फर्स्ट ही हमें लेना है. तो dy by dx is equals to y plus x upon y minus x. अगर ऐसा दिया हुआ है, okay, हमें इसका सॉल्यूशन फाइंड करना है, तो बोलो हम क्या कर सकते हैं. okay, यहाँ पे हमें क्या सपोज करना है, y plus x equals to t सपोज करना है या y minus x is equals to t सपोज करना है? कुछ भी कर लो, हमें जो प्रॉपर आंसर हमें चाहिए वो नहीं मिलने वाला, राइट? अगर y plus x equals to हमने t सपोज कर लिया तो dy by dx जो है वो dt by dx के फॉर्म में आ जाएगा, लेकिन जो हमारा डिनोमिनेटर है y माइनस x, उसके लिए हम क्या करेंगे? कुछ नहीं. ओके, सपोज हमारे पास सेकेंड डिग्री है. ओके, dy by dx is equals to y square plus xy plus x square divided by x square minus y square. ओके, ये भी जो है वो होमोजीनियस इक्वेशन है, राइट? नेक्स्ट अगर हम ले रहे dy by dx is equals to x cube प्लस एक्स स्क्वायर वाई प्लस एक्स वाई स्क्वायर प्लस वाई क्यूब डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर वाई प्लस वाई क्यूब प्लस थ्री एक्स वाई स्क्वायर. तो ये जो है ये भी होमोजीनियस है इक्वेशन. ओके, अब बोलो इन सभी के अंदर, ये सभी के सभी होमोजीनियस है, क्या आपको कॉमन दिख रहा है इन सभी के अंदर? ये सारी की सारी जो इक्वेशंस है वो सारी होमोजीनियस है. कुछ कॉमन दिख रहा है आप लोगों को सारी इक्वेशन के अंदर? किसी को नहीं दिख रहा है? यस और नो तो बोलो. एनी आइडिया? आपका स्कूल में हो गया क्या ये चैप्टर? बाकी है? बाकी है. ओके, कोई नहीं, चला. तो इन सभी के अंदर कॉमन क्या है? जैसे मैंने पहले बोला डिग्री और ऑर्डर सभी की सेम होगी. अब देखो यहाँ पे सभी का सेम मतलब न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर दो है हमारे पास. ओके, अब न्यूमरेटर के अंदर जितनी भी टर्म्स है सारी टर्म देखो, ये है हमारी टर्म y, उसके पास कितने डिग्री है? 1. उसके बाद ये कौन सी है टर्म? x. उसके बाद कितने डिग्री है? 1. अब डिनोमिनेटर में जाओ, कितने टर्म्स है? 2, y एंड माइनस x. y के पास कितने डिग्री है? 1. माइनस x के पास कितने डिग्री है? 1. तो सभी के पास डिग्री कितनी हुई? सेम, विच इज 1. तो मैंने क्या बोला? होमोजीनियस. सभी के पास डिग्री सेम है, और जहां पे हम सब्स्टिट्यूशन जो है वो कर नहीं पा रहे y plus x के सपोज करने के बाद भी हमें यहाँ पे कुछ नहीं मिलेगा. ओके, अब हम चाहते हैं यहाँ पे ये है हमारा न्यूमरेटर और ये है हमारा डिनोमिनेटर. ओके, न्यूमरेटर में कौन कौन से टर्म है? वाई स्क्वायर, एक्स वाई और एक्स स्क्वायर. ओके, तो वाई स्क्वायर के पास कितने डिग्री है? 2. अब x इंटू वाई, एक्स के पास एक डिग्री है, वाई के पास एक डिग्री है, तो 1 प्लस 1 क्या हो गई? 2. x square, इसके पास कितने डिग्री है? 2. तो सारे के सारे टर्म्स के पास 2 डिग्री है, तो अल्टीमेटली हमारे न्यूमरेटर के पास कितने डिग्री हुई? 2. अब चलते हैं डिनोमिनेटर के पास. x square और y square दो टर्म्स है, लेकिन x square के पास कितने डिग्री है? 2. y square के पास कितने डिग्री है? 2. तो हमारे डिनोमिनेटर के पास कितनी डिग्री हुई? 2. तो देखो न्यूमरेटर की डिग्री और डिनोमिनेटर की डिग्री दोनों की डिग्री जो है वो 2 मिल रही है हमें, सेम मिल रही है. तो ये हो जाएगा हमारा
होमोजीनियस विथ डिग्री टू. अब चलते हैं यहाँ पे, ओके यहाँ पे देखो कितने टर्म्स है, 1, 2, 3, 4, यहाँ पे कितने डिग्री है, 3. यहाँ पे 2 + 1 कितनी हुई, 3. यहाँ पे 1 + 2 इज 3, ये क्या है, 3. तो हमारे न्यूमरेटर की डिग्री है टोटल 3 डिवाइडेड बाय डिनोमिनेटर के पास चलता है. 2 + 1 कितनी हुई, 3. यहाँ पे आई क्यूब की 3, 1 + 2 3, तो डिनोमिनेटर की डिग्री है 3. तो यहाँ पे भी दोनों की सेम हुई, तो ये जो है वो हो गई होमोजीनियस. समझ में आया, दोनों सेम हुए, दोनों की डिग्री जो है वो सेम हो गई, तो ये हो गए होमोजीनियस इक्वेशंस. अब जो होमोजीनियस, सिर्फ होमोजीनियस है, इक्वेशन नहीं ले रहे हम अगर, तो होमोजीनियस जो है उसकी डेफिनेशन क्या है, व्हाट इज द डेफिनेशन ऑफ होमोजीनियस. ओके, तो इन सिंपल लैंग्वेज एंड मैथमेटिक्स सिंपल लैंग्वेज में बोलू तो हमारे पास सपोज एफ ऑफ एक्स वाई कोई फंक्शन है एज अ फंक्शन ऑफ एक्स एंड वाई. ओके, तो या सिर्फ एक्स का ले लेते हैं तो भी चलेगा, एक्स एंड वाई हमने यहाँ पे दो टर्म्स लिए ना, एक्स एंड वाई, तो एक्स एंड वाई के लिए ही चलते हैं. ओके, हमारे पास दो टर्म्स है एफ ऑफ एक्स वाई. तो ये एफ ऑफ एक्स वाई जो है उसको हम अगर एफ ऑफ लेमडा एक्स लेमडा वाई बोल दे, मतलब जितने भी एक्स है सभी को लेमडा एक्स से और जितने भी वाई है सभी को लेमडा वाई से हम रिप्लेस कर दे, तो हमें जो मिलेगा वो हो जाएगा फाइनल टर्म लेमडा रेस टू एन एफ ऑफ एक्स वाई. लेमडा रेस टू एन एफ ऑफ एक्स वाई मिल गया, तो ये जो फंक्शन है एफ ऑफ एक्स वाई वो एन डिग्री का होमोजीनियस फंक्शन होगा, ये इसकी डेफिनेशन है. ओके, कैसे देखते हैं, यहाँ पे कौन सा लिया था हमने, dy by dx, सेकंड वाला ले लेते हैं. क्या है dy by dx, dy by dx is equals to f of xy अभी बोल देते हैं, which is equals to क्या मिला है, y square plus xy plus x square divided by x square minus y square. ओके, ये है. अब हम लिखते हैं f of lambda x lambda y, मतलब x को lambda x से और y को lambda y से replace कर देते हैं, तो क्या मिलेगा, lambda square y square माइनस लेमडा एक्स इंटू लेमडा वाई प्लस लेमडा स्क्वायर एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय, ये क्या हो जाएगा, लेमडा स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस लेमडा स्क्वायर वाई स्क्वायर विच इज इक्वल्स टू. ओके, अब क्या होगा, ऊपर से क्या निकलेगा कॉमन, ये देखो लेमडा स्क्वायर, यहाँ पे लेमडा इंटू लेमडा लेमडा स्क्वायर, यहाँ पे भी लेमडा स्क्वायर, तो हो जाएगा लेमडा स्क्वायर इंटू, ये क्या हो गया, वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय, नीचे से क्या कॉमन निकल रहा है, लैम्डा स्क्वायर, और अंदर क्या बचा, एक्स स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर. अब देखो लैम्डा स्क्वायर कैंसिल हो गया और हमें वापस से मिल गया एफ ऑफ एक्स वाई, तो ये क्या मिला, एफ ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू लैम्डा रेस टू जीरो एफ ऑफ एक्स वाई. तो ये जो है वो जीरो डिग्री का होमोजीनियस फंक्शन हमें मिला. ये होमोजीनियस फंक्शन था. अब होमोजीनियस इक्वेशन जो है ये सारी की सारी हमारी फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री की है. क्यों, क्योंकि फर्स्ट ऑर्डर फर्स्ट डिग्री हम काउंट करते हैं dy by dx की. ओके, व्हिच इज डिफरेंशियल इक्वेशन, डिफरेंशियल इक्वेशन के लिए हम ऑर्डर और डिग्री काउंट करते हैं. इसके अलावा जैसे मैंने बोला ये n डिग्री का होमोजीनियस फंक्शन, तो अगर मैं लिखूं यहाँ पे f of xy is equals to x square minus xy plus y square divided by x plus y, तो यहाँ पे देखो ये कितनी डिग्री है, 2, यहाँ पे 1 + 1 2 और यहाँ पे 2, मतलब न्यूमरेटर की डिग्री हुई 2, डिनोमिनेटर में 1 और 1, डिनोमिनेटर की डिग्री है 1. तो ये भी होमोजीनियस फंक्शन होगा विथ डिग्री 1. क्यों, क्योंकि डिनोमिनेटर में जितने भी टर्म्स हैं उन सभी की डिग्री सेम है, न्यूमरेटर में जितने भी टर्म्स हैं उन सभी की डिग्री सेम है. तो अगर हम ये इसको रिप्लेस करें एफ ऑफ लैम्डा एक्स लैम्डा वाई, तो हमें क्या मिलेगा, लैम्डा स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस लैम्डा एक्स इंटू लैम्डा वाई प्लस लैम्डा स्क्वायर वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय लैम्डा एक्स प्लस लैम्डा वाई. तो ऊपर से क्या कॉमन निकलेगा, लैम्डा स्क्वायर, अंदर बचा एक्स स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय लैम्डा कॉमन, अंदर बचा एक्स प्लस वाई, तो लैम्डा एक कैंसिल हो जाएगा, व्हिच इज इक्वल्स टू लैम्डा इनटू एफ ऑफ एक्स वाई मिला. देखो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक्स प्लस वाई, तो ये लैम्डा रेस टू 1 हो गया. तो ये 1 डिग्री की होमोजीनियस फंक्शन बनेगा. ओके, अब कौन सा फंक्शन होमोजीनियस नहीं है, तो सपोज एफ ऑफ एक्स वाई इज इक्वल टू मेरे पास है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर प्लस, अगर मैं ले लेती हूँ यहाँ पे एक्स और
नीचे हो जाएगा x प्लस वाई। देखो सारा का सारा टर्म सेम है लेकिन सिर्फ मैंने यहाँ पे x ऐड किया। तो अब f ऑफ लैम्बडा x लैम्बडा y अगर मैं करती हूँ रिप्लेस, तो ये क्या हो जाएगा, लैम्बडा स्क्वायर x स्क्वायर प्लस लैम्बडा x लैम्बडा y प्लस लैम्बडा स्क्वायर y स्क्वायर प्लस लैम्बडा x डिवाइडेड बाय लैम्बडा x प्लस लैम्बडा y। तो ऊपर से देखो क्या कॉमन निकल रहा है, सिर्फ लैम्बडा। अंदर क्या बचा, लैम्बडा x स्क्वायर प्लस लैम्बडा एक्स वाई प्लस लैम्बडा वाई स्क्वायर प्लस एक्स डिवाइडेड बाय, नीचे से लैम्बडा कॉमन निकलेगा, अंदर एक्स प्लस वाई, लैम्बडा लैम्बडा कैंसिल। लेकिन क्या ये एफ ऑफ एक्स वाई मिल रहा है हमारा, जी नहीं, एफ ऑफ एक्स वाई के अंदर कहीं पे भी लैम्बडा नहीं है। ओके तो ये जो फंक्शन है वो नॉट होमोजीनियस हो जाएगा। समझ में आया आप लोगों को क्या है होमोजीनियस और क्या नहीं है? Okay, कोई डाउट नहीं है ना होमोजीनियस फंक्शन में? इसके ऊपर मैंने इतना सारा लंबा इसलिए खींचा क्योंकि इंजीनियरिंग में ये बहुत ज्यादा आता है, होमोजीनियस के ऊपर बहुत फोकस्ड है, तो इसलिए मैंने ये बहुत लंबा खींच लिया आप लोगों का कि एक्चुअल में होमोजीनियस क्या होता है, क्योंकि उस वक्त सब आपके ऊपर यही रखता है एक्सपेक्टेशन कि आप लोग ये सारा ट्वेल्थ में सीख के आए हो, तो यू हैव आइडिया के व्हाट इज होमोजीनियस फंक्शन। उस वक्त कोई नहीं सिखाने वाला कि व्हाट इज होमोजीनियस फंक्शन, ये होमोजीनियस क्यों है, इसको क्यों होमोजीनियस बोलते हैं और इसको क्यों नहीं बोलते हैं। तो इतना याद रखना। ओके अब इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, तो होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन, इसका एक सिंपल सा रूल है, y इज इक्वल टू v इंटू x ले लेना है, सपोज कर लेना है कहीं पे भी। होमोजीनियस डिफरेंशियल इक्वेशन दिखे मतलब आपको पता है कि डिग्री सेम है, आपके सिलेबस में सेम 1 डिग्री वाला ही है, तो डिग्री सेम होगी, ऊपर नीचे आपको देख लेना है होमोजीनियस फंक्शन है, तो आंखें मूंद के आपको ये सपोज कर लेना है y इक्वल टू वी एक्स विच गिवस यू डी वाई बाई डी एक्स इज इक्वल टू वी इंटू सॉरी v into dx by dx is plus 1 plus x into dv by dx, ये हो जाएगा आपका dy by dx is equals to v plus x dv by dx। आपको ये लिख ही डालना है, यही होगा आपका होमोजीनियस फंक्शन के अंदर, और कुछ नया नहीं होगा, सिर्फ इतना करना है। ये करने के बाद क्या करोगे, आपको रिप्लेस कर देना है y को हर एक जगह पे vx से, ये रिप्लेस करने के बाद dy by dx को इससे रिप्लेस करना है, और फिर वापस से हमारी वेरिएबल और सेपरेशन ऑफ वेरिएबल के पास चला जाना है, और वही हमें जो मेथड है वो अप्लाई करनी है। सो इसके ऊपर से एग्जांपल लेते हैं, फर्स्ट वन इज x dy by dx plus y square upon x plus y is equals to 0। तो अब क्या लग रहा है, इसे देख के पता चल रहा है कि होमोजीनियस है? यस और नो? नहीं पता चल रहा है ना। ओके अगर आप इसको dy by dx में कन्वर्ट करें तो कैसे होगा, x into dy by dx is equals to minus of y minus y square upon x हो जाएगा, right? Which is equals to आप लिख सकते हो minus common, LCM ले लेंगे तो क्या हो जाएगा xy minus y square divide by x, और ये जो x है वो नीचे आ जाएगा, तो what we have is this implies dy by dx is equals to minus common, अंदर क्या बचा xy plus y square divided by x square। अब लग रहा है ये homogeneous हुआ, numerator की degree कितनी हुई 2, denominator की 2, दोनों की same degree हो गई, तो ये homogeneous हो गया xy plus y square divided by x square। अब देखो अब हमें पता चल रहा है कि इसमें क्या सपोज करेंगे तो कर सकता है, कुछ नहीं सपोज कर सकते, हम किसी के इक्वल्स टू t नहीं रख सकते हैं, या फिर इसके वेरिएबल्स को भी हम सेपरेट नहीं कर सकते ना इजीली, यहाँ पे x इंटू y है, y स्क्वायर अलग से है, x स्क्वायर अलग से है,
तो इसको भी हम सेपरेट नहीं कर सकते. तो ये होमोजीनियस है, हमें पता चल गया. आप तो होमोजीनियस पता चल गया. तो होमोजीनियस में क्या करना है, लेट y इज इक्वल्स टू v इनटू x, व्हिच गिव्स अस dy बाय dx इज इक्वल्स टू v प्लस x dv बाय dx. ये ले लेना है. सो फ्रॉम दिस वी कैन राइट दैट dy बाय dx इज इक्वल्स टू v प्लस x dv बाय dx इज इक्वल्स टू माइनस x इंटू वी एक्स प्लस वाई स्क्वायर इज इक्वल टू वी स्क्वायर एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय एक्स स्क्वायर. अब देखो इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन निकल रहा है ऊपर से, जी हाँ, और नीचे भी एक्स स्क्वायर है तो वो कैंसिल हो जाएगा. तो अंदर क्या बचेगा, वी प्लस वी स्क्वायर, नीचे तो वन ही है. तो एक्स डी वी बाय डी एक्स इज इक्वल्स टू क्या है हमारे पास, माइनस वी स्क्वायर माइनस वी. ये देखो ये वाला जो वी है वो भी इस साइड चला गया, तो हमारे पास क्या रह गया, माइनस ऑफ टू वी प्लस वी स्क्वायर. ओके, अब क्या करेंगे, वेरिएबल ऑफ सेपरेबल, वेरिएबल ऑफ सेपरेशन ऑफ वेरिएबल क्या हो जाएगा, dv अपॉन 2v प्लस v स्क्वायर इज इक्वल्स टू माइनस dx अपॉन x. देखो एक साइड v हो गया, एक साइड x हो गया, तो क्या करेंगे, इंटीग्रेटिंग बोथ द साइड, व्हाट वी हैव इज इंटीग्रेशन dv अपॉन 2v प्लस v स्क्वायर इज इक्वल्स टू माइनस इंटीग्रेशन ऑफ dx अपॉन x. अब ये क्या कर सकते हैं, इसके इक्वल्स टू हो जाएगा इंटीग्रेशन ऑफ डीवी, वी कॉमन निकलेगा अंदर, टू प्लस वी इज इक्वल्स टू माइनस इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स अपॉन एक्स. अच्छा इसका इंटीग्रेशन क्या होगा, क्या होगा इंटीग्रेशन, एनी आइडिया, इसके इक्वल्स टू हम लिख सकते हैं 1 by 2 to 1 upon v minus 1 upon 2 plus v dv. कैसे, देखो ये क्या हो जाएगा 2 plus v minus v is equals to क्या मिलेगा 2. ओके, इसको डिवाइड बाय 2 कर देंगे तो हमें ये मिल जाएगा 1 upon v minus 1 upon 2 plus v is equals to minus integration dx upon x which implies that 1 by 2 common under 1 upon v minus 1 upon 2 plus v dv is equals to minus integration dx upon x. Complete kar do integration aur tell me the answer. Kya hoga?
मैम b स्क्वायर बाय 2b प्लस 1 इज इक्वल टू c स्क्वायर बाय x. रिपीट. b स्क्वायर बाय 2b प्लस 1 इज इक्वल टू c स्क्वायर बाय x. b स्क्वायर बाय 2 नहीं, b स्क्वायर बाय 2b. हां समझ. v स्क्वायर बाय 2 प्लस b प्लस 1 नहीं ना, 2b नीचे डिनोमिनेटर में 2b प्लस 1 ब्रैकेट में. v स्क्वायर बाय 2b प्लस 1 v स्क्वायर बाय 2b प्लस 1 is equals to plus 1 c square by x. nahi kuch mistake kiya dekho, simple sa hai ye. 1 upon b kya ho jayega? log b, matlab isko likh sakte hai log b square minus 1 upon 2 plus v bhi ho jayega log 2 plus v. isko bhi likh sakte hai 2 plus v square. अब ये माइनस वन है तो वी स्क्वायर अपॉन टू प्लस वी होल स्क्वायर हो जाएगा. सॉरी, रेस टू वन बाय टू होगा ना. सॉरी, ये टू राइट हैंड साइड में ले जाते हैं तो वी अपॉन टू प्लस वी हो जाएगा. टू यहाँ पे आ जाएगा तो माइनस टू टाइम्स डी एक्स अपॉन एक्स है तो माइनस टू लॉग एक्स हो जाएगा. तो लॉग एक्स रेस टू माइनस टू हो जाएगा प्लस लॉग सी. तो आंसर आएगा हमारा v अपॉन 2v प्लस 1 इज इक्वल्स टू c स्क्वायर अपॉन x स्क्वायर. समझ में आया ना? मिस्टेक मिल गई. यस मैम. ठीक है, सभी एक और एग्जांपल तो कर ही लेते हैं. विच इज x dv बाय dx इज इक्वल्स टू y प्लस x tan y बाय x. ओके, ये भी होमोजीनियस होगा. समझ में आ रहा है? देखो, ये y की पावर कितनी है? 1. x की पावर है 1. y की, ये डिवाइड में है तो y की 1 ही हो, ये सिर्फ x की पावर होगी, ये जीरो हो जाएगा. वन माइनस वन जीरो. ओके, तो हमारे पास पावर कितनी है? वन प्लस वन, वन एंड वन पावर है. ये डिवाइड बाय एक्स हो जाएगा, इसकी भी वन पावर है. सो वी कैन राइट दैट डी वाई बाय डी एक्स इज इक्वल्स टू वाई प्लस एक्स टेन वाई बाय एक्स डिवाइडेड बाय एक्स. होमोजीनियस हो गया. ओके, पावर सेम है. सो व्हाट वी टेक इज y is equals to v into x. this gives us dy by dx is equals to v plus x dv by dx. apply करते हैं v plus x dv by dx is equals to y is vx plus x tan y by x. this vx upon x divided by x v plus x dv by dx is equals to x common निकलेगा यहाँ से, x x cancel, x common cancel हो जाएगा, क्या बचेगा? v plus tan v. v यहाँ पे चला जाएगा, v भी दोनों साइड से cancel. what we have is x dv by dx is equals to tan v which gives us cot v dv is equals to dx upon x. integrating both the side, integration of cot v dv is equals to integration of dx upon x which implies integration of cot is log mod sine is equals to log mod x plus log c which gives us sine v is equals to
log x into c, okay? अब v की वैल्यू, हाँ हमने आगे नहीं रखी थी ना, यहाँ पे भी रखना था. The value of v is y by x. तो यहाँ पे हम रखेंगे v की वैल्यू y by x. So y by x upon 2 y by x plus 1 is equals to c square upon x square. ये वैल्यू हर एक में रखनी है, भूल गए हम. So which gives us sine v is sine y by x is equals to x into c. Or we can write that 1 upon x sine y by x is equals to c. आगे के एग्जांपल में आंसर क्या आ रहा है वो कर लेते हैं कंप्यूट. ओके, ये x स्क्वायर ऊपर चला जाएगा तो x स्क्वायर इनटू y बाय x डिवाइडेड बाय 2y प्लस यहाँ पे हो जाएगा x डिवाइड बाय x इज इक्वल्स टू c स्क्वायर. ये एक x कैंसिल हो जाएगा और ये x जो है वो ऊपर आ जाएगा तो x स्क्वायर y इज इक्वल्स टू c स्क्वायर into 2y plus x. This is our answer. कुछ एग्जांपल्स होमवर्क में दे रही हूँ. जस्ट सॉल्व x स्क्वायर माइनस एक्स वाई डी वाई इज इक्वल्स टू एक्स वाई प्लस वाई स्क्वायर डी एक्स. नंबर वन. नंबर टू, होपफुली इसमें आपको समझ में आ जाएगा सिर्फ y इक्वल्स टू वी एक्स करना है और उसके बाद सेपरेशन ऑफ वेरिएबल ही करना है तो इजीली आप कर पाओगे. और y इक्वल्स टू वी एक्स का जो भी है सेम ही मेथड है, यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करना है, सारे के सारे होमोजीनियस है तो यू कैन डू इट बेटर. ओके, नेक्स्ट वन इज x प्लस y कॉस y बाय x dx इज इक्वल्स टू x कॉस y by x dy. Number 3 e raised to x by y into 1 minus x by y plus 1 plus e raised to x by y dy by dx is equals to 0 when x equals to 0, y equals to 1. Okay, इतने examples है. फिर हम next method start करेंगे, linear equations of first order. Okay, linear non-linear आपके syllabus में है, वही करेंगे. तो आज का lecture यहीं तक रखते हैं.